आपने कई बार नोटिस किया होगा कि जब हमारी कार आइडल कंडीशन में खड़ी रहती है, इंजन ऑन होता है, तो उसमें से कई बार चूं चूं की आपको एक स्क्वीकिंग सी साउंड आती है। तो वो आती कहाँ से है, वो मैं आपको बताता हूँ। जो यहाँ पे ही हमारी बेल्ट लगी होती है इंजन के अंदर, कई बार इसके अंदर ल्यूब्रिकेशन की कमी के कारण वो आपको चूं चूं की आवाज़ सुनाई दे रही होती है। तो वो साउंड से ओवरकम करने के लिए हम यूज़ करेंगे WD-40 का ये स्प्रे, जिससे कि हमारी बेल्ट के ऊपर प्रॉपर ल्यूब्रिकेशन हो जाएगी और जो स्क्वीकिंग साउंड आ रही थी हमें चूं चूं की, वो साउंड हमें नहीं सुनाई देगी वापस से। साथ में ही आप ये नट के ऊपर देखेंगे, आपको थोड़े से रस्ट के ट्रेसेस दिखाई दे रहे हैं। इसके ऊपर भी WD-40 का स्प्रे कर देंगे और जो रस्ट की प्रॉब्लम है ये बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। तो गाड़ी के अंदर कहीं पे भी लुब्रिकेशन का इशू है तो आपको यूज करना है WD-40, और इसका जो बाय करने का लिंक है वो मेरी प्रोफाइल के बायो में दिया गया है।